फैक्ट नंबर 1, माउंट एवरेस्ट धरती की सतह से करीब 9 किलोमीटर ऊंचा है, लेकिन धरती के नीचे ये 125 किलोमीटर तक है। फैक्ट नंबर 2, पूरी दुनिया में अंटार्कटिका को छोड़कर हर कॉन्टिनेंट में मक्का उगाया जाता है। फैक्ट नंबर 3, चीता जब फुल स्पीड से दौड़ता है तब 80% समय वो हवा में ही रहता है और बाकी के 20% समय तक ही जमीन के टच में रहता है। फैक्ट नंबर 4, चातक यानी कि जैकोबिन कुकू एक ऐसी बर्ड है जो बारिश के पानी के अलावा और कोई पानी नहीं पीता है, चाहे उसकी प्यास से मौत ही क्यों ना हो जाए। फैक्ट नंबर 5, दुनिया में सबसे मजबूत पत्तों में से एक विक्टोरिया वाटर लिली का पत्ता है जो इंसान का वजन तक उठा सकता है।